सर आप न देखते होंगे कि अभी आजकल ना कफ खांसी की बड़ी प्रॉब्लम चल रही है। सो ये कोरोना टाइम पे भी जैसे कि आपको बिना कोरोना के भी अगर आपको हल्का सा बुखार आता है तो आप फील करते हैं चेस्ट में कंजेशन, खांसी और कफ की। तो इसके लिए एक बहुत अच्छा उपाय है, तो आप इसको देखिए। सो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम लोग अदरक लेते हैं, अदरक, जिंजर, और ये तो आपको घर में मिल जाता है सभी लोगों को। और जिंजर ये है कि आप अच्छा जिंजर लीजिए जो जो देसी जिसको बोलते हैं, देसी अदरक, जिसमें से रस कम निकलता है, और उसको में से। और दूसरी चीज़ है लौंग। आप लोगों को लौंग लेनी है। और लौंग में भी एक चीज़, बेसिकली प्रॉब्लम क्या होती है आप लोगों को, आप देखते हैं कि आप सांस नहीं ले पा रहे हैं, छाती में जम गया है, तो ये लौंग उसके लिए बड़ी हेल्पफुल है। बड़ा ही अचूक नुस्खा है लौंग का भी। तो इसमें आप अदरक और लौंग ऐसी लीजिए जिनके ऊपर से टूटे हुए ना हो। सो ये अगर टूटे हुए नहीं है, वो कैप, ये जो लौंग के ऊपर जो कैप होता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है इसका भी रोल। तो 5 लौंग लीजिए आप, और थोड़ा सा 50 ग्राम अदरक। तो इस टाइप से जैसे लेके फिर उसको आप लोगों को कूटना है। कूटना ये है कि इन द सेंस कि उस अदरक में से, जैसे कि आप चाय वगैरह बनाने के लिए कूटते हैं अदरक को, उसमें से थोड़ा सा रस वगैरह निकलता है, पतला कर लेते हैं। तो उसी तरह से अदरक को कूटना है। कूटने के बाद क्या करना है आपको, ये देखिए कैसे अदरक कूट गया। उसको आप दूध में डाल लीजिए। दूध में डालने के बाद जैसे 1 गिलास दूध के लिए जैसे हमने बताया 5 लौंग और 50 ग्राम अदरक। अब इस दूध को आपको गैस के ऊपर उबालना है। हल्की आंच पे अच्छे से उबालिएगा, ये नहीं कि 5 मिनट के अंदर आपने गर्म करके और फिर इसको उतार दिया। उबालने के बाद इसको छानना है आपको। सो जो लौंग और वो इसमें होंगे वो निकल जाएगा। अब क्या करना है, इसमें एक तीसरी चीज़ जो बहुत अच्छा आपने देखा होगा, शहद बहुत चीज़ों में अच्छा होता है। तो इसमें आप चीनी नहीं डालनी है आपको, चीनी, शुगर, शक्कर कुछ नहीं डालना है। इसमें आपको 1 चम्मच शहद डालना है। अगर आप बच्चों को भी दे रहे हैं तो उसमें भी शहद, ताकि जो अदरक का जो इसमें खटास और लौंग का होगा वो आपको पता नहीं लगेगा। और ये शहद भी एक रेमेडी के रूप में गले को आपको ठीक करता है। तो इसको डालने के बाद आपको इसको अच्छी तरह से गर्म में ही डाल लीजिए, क्योंकि शहद ठंडे दूध में इतना अच्छा मिलता नहीं है, गर्म दूध में मिलाइएगा इसको। अब आपको करना क्या है, इसको आपको 3 दिन शाम को, 3 से 4 दिन, 5 दिन शाम को इसे लीजिएगा। अगर आपके गले में ज़रा भी खराश है, छाती में कफ जमा हुआ है, या खांसी हो रही है, ये हर एक चीज़ में आपको फ़ायदेमंद होगा। स्पेशली बच्चों के लिए भी, बड़ों के लिए भी। आप एज कोई भी हो उसको दे सकते हैं। दूध, अगर आपको दूध 1 गिलास या आधा पौना गिलास दूध, इतना आप इसमें ले सकते हैं। बेसिकली ये 2 चीज़ें हैं। बाकी हम लोग कभी कभी बताते हैं कि हल्दी भी आप डाल लीजिएगा, बट हल्दी का पाउडर वो प्योर होना चाहिए सर। ये पाउडर आजकल मार्केटों में बहुत मिलावटी चीज़ें आ रही हैं, तो वो कभी कभार इसमें डाल सकते हैं आप। सो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक